किसी कवि ने लिखा है कि इश्क बेशकीमती था, लोग बाजारों निकले। जिंदगी इश्क की तरह ही है, जो समझ सके वही उसे जी सके, बाकी तो सिर्फ बोझ ढोते रहते हैं उम्र भर। नमस्कार, कविता एक एहसास में आपके सामने कुछ पंक्तियां प्रस्तुत कर रहा हूँ, जो कुछ कवियों की कल्पनाएं हैं, रचनाएं हैं। मैं कुमार अभिषेक आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ, सुनते रहिए। धन्यवाद। कुछ रिश्ते जिनका कोई नाम नहीं होता, कुछ बातें ऐसी है जो शब्दों में नहीं कही जाती, ऐसे भावों को कविता का जामा पहनाकर प्रस्तुत करना ही एक जरिया है। मन के कोरे पन्नों पर आज फिर संवेदनाएं जागी है, कुछ सुबह की ताजी ताजी है तो कुछ कल की बासी। कविताएं मन के गहरे भावों का एक चितारा ही सही, उसमें डूबकर गोताखोर मोती पा लेता है। ऐसी ही एक मोती सी कविता यहाँ प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। आज सूरज ने कुछ घबरा कर रोशनी की एक खिड़की खोली, बादल की एक खिड़की बंद की और अंधेरे की सीढ़ियाँ उतर गया। आसमान की भावों पर जाने क्यों पसीना आ गया, सितारों के बटन खोल कर उसने चांद का कुर्ता उतार दिया। मैं दिल के एक कोने में बैठी हूँ, तुम्हारी याद इस तरह आई जैसे गिली लकड़ी में से गहरा और काला धुआं उठता है। साथ हजारों ख्याल आए जैसे कोई सूखी लकड़ी सुर्ख आग की आहें भरे, दोनों लकड़ियां अभी बुझाई है। वर्ष कोयले की तरह बिखरे हुए, कुछ बुझ गए कुछ बुझने से रह गए। वक्त का हाथ जब समेटने लगा, पौरों पर छाले पड़ गए, तेरे इश्क के हाथ से छूट गई और जिंदगी की हंडिया टूट गई। इतिहास का मेहमान मेरे चौके से भूखा उठ गया। कई बार आंखों की गुस्ताखियों को समझ पाना मुश्किल हो जाता है, पर दिल की गहराइयां इन आंखों के पैमाने से ही नापी जाती है। कुछ आंखें रिश्ते कायम कर लेती है, वक्त के सांचे में ढाल कर बस ये सफर यूं ही चलता रहता है। देखने दो कुछ पल इन आंखों में, खोए रहने दो मुझे, उतर जाने दो दिल की गहराइयों में, कुछ और गुम रहने दो मुझे। आज पास हो तुम तो हसरते भी खुश है वो पूरी सी, क्या पता कल को कितनी तमन्नाएं रह जाए अधूरी सी। अपने खामोश होठों से कुछ बातें सुनने दो मुझे, हर एहसास की साझेदारी तुमसे दोस्ती ये प्यारी। क्या पता कल हो कौन सी महफिल, तन्हा या लगने लगे भारी, तुम्हारी प्यारी खुशबू सांसों में भरने दो मुझे। कुछ पल का ये साथ तुम्हारा महसूस करने दो मुझे, महसूस करने दो मुझे। मैं रहूं या ना रहूं मेरा पता रह जाएगा, शाख पर यदि एक भी पत्ता हरा रह जाएगा। बो रहा हूं बीज कुछ संवेदनाओं के यहां, बो रहा हूं बीज कुछ संवेदनाओं के यहां, खुशबुओं का एक अनोखा सिलसिला रह जाएगा। अपने गीतों को सियासत की जुबा से दूर रख, अपने गीतों को सियासत की जुबा से दूर रख, पंखुरी के वक्ष में कांटा गड़ा रह जाएगा। मैं भी दरिया हूं मगर सागर मेरी मंजिल नहीं, मैं भी दरिया हूं मगर सागर मेरी मंजिल नहीं, मैं भी सागर हो गया तो मेरा क्या रह जाएगा। कल बिखर जाऊंगा हर सू मैं भी शबनम की तरह, कल बिखर जाऊंगा हर सू मैं भी शबनम की तरह, किरणें चून लेगी मुझे जग खोजता रह जाएगा, जग खोजता रह जाएगा।
वो चाहत बड़ी बेगानी है, जिसे अपनाने वाले तो है पर चाहने वाले नहीं। वो जिंदगी भी अनजानी है, जिसे जानने वाले तो है पर जीने वाले नहीं। एक अधूरापन है, जिसे जीना आसान तो नहीं पर दूर करना भी कहां मुश्किल है। बस एक आस है, जो जाने अनजाने सहारा बनी हुई है जीने और चलते रहने का। वातानुकूलित कमरे में तुम मुझे याद नहीं आते, अपने अध्ययन कक्ष में जब लिखते पढ़ते पसीने में तर बतर सो जाती हूं, तब नींद की सबसे खूबसूरत सीढ़ी पर तुम मुझे मिलते हो कविता लिखते। तुम्हारे चश्मे के आसपास मेरी आंखों का डेरा है, तुम मुझे मुस्कुराते हुए थमाते हो वह नींद की किताब जिसमें सारे शब्द जाग रहे होते हैं, किसी पंक्ति में ठंडी नदी, किसी में काली गुफाएं। मैं थक कर सो जाती हूं, तुम अनघड़ कितने सुंदर लगते हो, मुचड़े कपड़ों में कितने प्यारे लगते हो, जब लिख रहे होते हो मुझे खुदा लगते हो। एक मजार सा आलम बन जाता है आसपास, मैं कितनी किताबें लेकर आती हूं, तुम एक बार खिली आंखों से देख मुस्कुराते हो और कहते हो तुम्हारी दुआ कबूल हो प्यारी लड़की, तुम यूं ही शब्द ओढ़कर आती रहना। प्रेम में देह गौण, मिलन अवांछित, संवाद मूल्यहीन और पीड़ा अनिवार्य सुख की तरह आती है। प्रेम भुलाया नहीं जाता, अव्यक्त पीड़ाओं का यह कोष सबको दिखाई नहीं देता। कब्र पर खिले पीले फूल मिट्टी में मिली इंसानी गंध को नकारते नहीं, प्रेम करके हम मुकरते नहीं। मैं बंध नहीं पाया, मैं कई बार बस ठहरा हूं, मैं उम्र भर चला हूं, मैंने जन्म और मृत्यु के बीच एक यात्रा की है जिसमें कुछ भी स्थायी नहीं था। तुम्हारी मुस्कान और मेरे पसीने की बूंद जैसी बेशकीमती चीजें भी खर्च हो गई, जिंदगी बहुत महंगी मोल ली थी मैंने।